मंजरों ने से तजावुज कर गई। दादू में गंडक नहर में 200 फीट चौड़ा चगाव पड़ने से दर्जनों देहात से आब आ गए। कंबर के इलाके ठहर चांडियों के करीब नहर में 5 चगाव, मजीद कई इलाकों में पानी बहा। यूं ही भेड़, दादू, कटना, बनी, मटियारी, सागर में भी तूफानी बारिशों से हर जगह पानी जमा। कल कोट में मुरादाबाद से आने वाले सैलाबी रैले ने 70 से ज्यादा देहातों को डुबो दिया। शिकारपुर में रिलीफ कैंप में बुनियादी सहूलियात में नुकसान, मुतासरीन का खाना न मिलने का शिकवा। सिंध में आज और कल तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। देहात सफाई हस्ती से मिट गए। मुतासरीन बेयारो मददगार। गंदा पानी पीने से लोग बीमार पड़ने लगे। लाखड़ा और कनराज का जमीनी राबता मुनक़ता। जाफराबाद में सैलाब का रुख मोड़ने के लिए रास्ते में एक कट लगा दिया गया। इलाका वकीलों का एहतजाज। लसबेला में कई इलाके सैलाब की लपेट में आ गए और फिर में 3 मकामात से कौमी शाहरा ब्लॉक सोबतपुर भी डूब गया। पीडीएमए के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात में 5 अफराद जान की तादाद 230 हो गई। तबाही फैलाने लगे। रुझान फाजलपुर और जामपुर के इलाके पानी में डूब गए। रोहता शरीफ में हर तरफ पानी ही पानी। मुतासरीन की दाद रस्सी के लिए कोई नहीं पहुंचा। गाजीपुर के इलाके कोहे सलमान में बारिश की वजह से नदियारों में फिर बुनियादी आ गई। सैलाबी पानी से कोही सैनी नाले का पुल बह गया। कोटला इसर में मुफासिल बट टूटने से 3 फीट थोड़ा चगाव पड़ गया। का टेस्ट यहाँ करके बाकी बिल जमा करवाने का हुक्म दिया है और मुफासिल हुकूमत एहतियात समेत दीगर को नोटिस जारी करते हुए 16 सितंबर को तफसीली जवाब तलब कर लिया है। ताहम अब ये तहरीरी फैसला जब जारी होगा तो उसमें ये पता चलेगा कि ये तस्वीर सिर्फ वालों की हद तक है या इसका इख्तियार जो है वो आम पब्लिक पर ही होगा। मोहम्मद वकास साहब तफसील बता रहे थे आप तक से नजर रखिए ताकि कोई हादसा यहाँ पर न हो पाए। वज़ीर आला हाउस से चंद कदम के फासले पर ज़ियाउद्दीन अहमद रोड है, जहाँ पर एक बार फिर सड़क बैठ गई है। इससे पहले भी कुछ दिन पहले भी सड़क बैठी थी। सड़क 6 से 8 इंच जो उसमें है वो गहरा गड़ा पड़ गया है और चंद रोज कबल भी इसी सड़क पर गड़ा पड़ गया था। 66 इंच की कतर की लाइन की मरम्मत भी की गई थी। अब ये जो सेवरेज लाइनें हैं ये तकरीबन